अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, तुहाडे वास्ते 5 पट्ठां ते एक ब्रीडर दी लाट लिआंदी। बड़े क्वालिटी वाली माशाल्लाह पट्ठां पईयां। ਇਹ ब्लैक बीतल च आ गई, वाइट अख दे विच माशाल्लाह सोहनी कन्ना दी लेंथ भी चेक कर सकते, चंगे लंबे कंन ने। और यह नागरा बीतल बहुत ज़बरदस्त क्वालिटी वाली माशाल्लाह पट्ठा। 9 तो 10 महीने इन्हां दी उम्र ने पई, क्रॉस होने के बिल्कुल करीब। रेट 14-14 हज़ार रुपये कर रहे हैं। इंशाल्लाह जो भाई पहले कॉल कर सी ओदी कॉल दी इज्जत हो सी और फिर भी रियायत हो जासी। और बहुत माशाल्लाह बेहतरीन है, बिल्कुल वाइट अख दे विच लंबे कान पे माशाल्लाह। और 9 तो 10 महीना दी बहुत ज़बरदस्त क्वालिटी और बेहतरीन माशाल्लाह दुध नंबर 1 क्वालिटी दी होंदी है। तुहानूं टोर के भी कैसे हैं, चारा वगैरह खवा के भी कैसे हैं, वीडियो नूं एंड तक वेखना कि तुहानूं अच्छी तरह मालूमात होवे। लो जनाब, तुहानूं टोर के भी खा रहे माशाल्लाह। वेखो सेहतमंद, कोई लंगड़ी लुली नहीं होसी माशाल्लाह, सेहतमंद होसी। चारा वेखो खा रही है। हुण दूसरी पार्टी भी तुहानूं विखाने चारा वगैरह खा रही है। लो जनाब, है दूसरी पार्टी चारा खा रही है माशाल्लाह, सेहतमंद एक्टिव जानवर होसन। इस तो इलावा हुण तुहानूं मक्खी चीनी जोड़ा विखाने। लो जनाब, मक्खी चीनी च आ गया माशाल्लाह, बेहतरीन हाइट का दे चन, चंगी लेंथ चन, लंबे कान पे तुसीं चेक कर पूछल बिल्कुल सीधी रखी। ये जिन्ना देसी चीज़ निशानी होंदी है। और माशाल्लाह बहुत बनने वाली चीज़ें पईयां, ठीक है ना जनाब। तो ये भी तुहानूं टोर के विखाने, चारा वगैरह खवा के विखाने। इन्हां दी उम्र इन्हें पई 7 तो 8 महीने। तो लो जनाब, है वेखो टोर रही हैं माशाल्लाह, कोई लंगड़ी लुली ना होसी और बेहतरीन नुक्स ऐप साडा होसी। तुहानूं सारा चेक करा रहे हैं। कोई चैनल वाला भी इस तरह पट्ठे खवा के कोई ना विखाई सी। तुहानूं जिस तरह से पट्ठे वगैरह खवा के विखाने। लो जनाब, पट्ठे वगैरह खा रही हैं माशाल्लाह, सेहतमंद एक्टिव हैं, दोवें ही भैणां पईयां। हुण इस तो बाद तुहानूं विखाने लाल मक्खी चीनी और नागरा। लो जनाब, है नागरा बीतल पठोरा पिया, चंगी क्वालिटी है। जो जालर नकौड़ा भी चेक कर सकते हैं, चिट्टी आखे च बहुत ज़बरदस्त। उम्र यदि 5 तो 6 महीने, जितनी उम्र होनी उतनी उम्र ही दसनी है। तो बहुत ज़बरदस्त पूछल वेखो बिल्कुल सीधी और बड़ा वाली चीज़ है। चमड़ी जिमें किस रबड़ वाली कर खिंचींदी जासी और लंबा पूछल इसू। और ये निशानी होंदी है अच्छे ब्रीडर दी और चंगे हाइट कादे बनने वाली चीज़ है। कन्ना दी लेंथ भी चेक कर सकते हैं, तकरीबन 16 तो 17 इंच माशाल्लाह कान लंबे इसू। और थल्ले तक वेखो ना ढीली चमड़ी है माशाल्लाह, बहुत ज़बरदस्त और क्वालिटी वाली माशाल्लाह जो ब्रीडर बनसी। तो पैर दे बन्ने क्योंकि तेज़ बहुत ज़्यादा है पिया। और फिर भी तुहानूं टुरा के विखाई वीडियो में तुसीं एंड तक वेखना, तुहानूं अच्छी तरह मालूमात भी होवे। बाद लोग जो वीडियो अच्छी तरह वेखते नहीं। ए हुण चेक करो माशाल्लाह, मक्खी चीनी पट्ठ है। यदी उम्र ने 7 तो 8 महीने, कन्फर्म 7 तो 8 महीने की उम्र ने। चिट्टी अख च झालर नकौड़ा भी चेक कर सकते, चप्पे सिंह और बहुत ज़बरदस्त चमकदार पशम बिल्कुल सीधा पूछल रखे हो इसू। तो इन्होंने तुहानूं टोर के भी कैसे चारा वगैरह खवा के भी कैसे कि तुहानूं अच्छी तरह मालूमात हो। कोई चैनल वाला तुहानूं इस तरह पट्ठे वगैरह खवा के नहीं भी कहता जिस तरह तुहानूं फौजी गोट फार्म लिख। लो जनाब, यह वेख रहे हैं माशाल्लाह, सेहतमंद एक्टिव इन पे छलांगा मार रहे हैं माशाल्लाह, बेहतरीन और कोई नुक्स ऐब नहीं होना। तुहानूं हुण चारा भी खवा के भी कैसा कि माशाल्लाह एक्टिव और सेहतमंद हैं। लो जनाब, तुसीं चेक कर सकते हैं माशाल्लाह, चारा वगैरह खा रहे हैं, सेहतमंद और एक्टिव जानवर हो सन। तुहानूं हर वीडियो च भी कहने कि माशाल्लाह